Good morning, Namaste, Assalamu alaikum. My name is Tabassum Naz. Welcome to my YouTube channel Rapture Reading. I hope you all are doing well. पोएम शुरू करने से पहले आइए जानते हैं लॉर्ड बायरन के बारे में। लॉर्ड बायरन का जन्म 22 जनवरी 1788 में लंदन में हुआ, जब उनकी माँ अमरदीन जाने के रास्ते में थी। He was born in poverty and he was the eldest of the second generation of the Romantic poets. Lord Byron was the son of Jack Byron, his father often remembered as Mad Jack. Now let's have a look on the background of the poem. Roll on though deep and dark blue ocean is an extract from Canto 4 of Childe Harold's Pilgrimage. So let's start our video. Roll on though deep and dark blue ocean. There is a pleasure in the pathless woods. There is a rapture on the lonely shore. There is a society where none intrudes, by the deep sea and music in its roar. I love not men less, but nature more. From these our interviews, in which I steal from all I may be or have been before, to mingle with the universe and feel what I can never express, yet cannot all conceal. So, इस स्टेंजा में पोएट कहना चाहते हैं, देयर इज ए प्लेजर इन द पैथलेस वुड। उस रास्ते पे चलने का अलग ही मजा है जिस रास्ते को पहले से नहीं जानते, पैथलेस, और उस रास्ते को एक्सप्लोर करना चाहते हैं। उस अनजाने रास्ते में चलने का अलग ही मजा है, प्लेजर। देयर इज ए रैप्चर ऑन द लोनली शोर। शोर समुद्र के तट के किनारे अकेले बैठने का अलग ही डिलाइट है। देयर इज अ सोसाइटी वेयर नॉन इंट्रूड्स। एक ऐसी जगह है जहाँ सोसाइटी की दखल अंदाजी नहीं होती, इंट्रूड्स, बिना परमिशन के कोई भी दखल नहीं करता। बाय द डीप सी एंड म्यूजिक इन इट्स रोल। समुद्र के किनारे बैठ के पानी की आवाज़ें, अब समुद्र की लहरें अपने ही गाने में मगन होती है। म्यूजिक इन इट्स रोल। आई लव नॉट मैन लेस बट नेचर मोर। ऐसा नहीं है कि उन्हें ह्यूमन से, मैन से मोहब्बत कम नहीं, बट नेचर से ज़्यादा है उनकी मोहब्बत। फ्रॉम दीज आवर इंटरव्यूज इन विच आई स्टील। यहाँ पे इंटरव्यूज का मतलब अ मीटिंग ऑफ पीपल नहीं, अ मीटिंग ऑफ नेचर। उन्होंने जितना भी नेचर को समझा है, नेचर से फीलिंग को स्टील किया है। फ्रॉम ऑल आई मे बी और हैव बीन बिफोर। अभी और इससे पहले भी उन्होंने ऐसा इसलिए किया, टू मिंगल विद द यूनिवर्स एंड फील, ताकि वो मिंगल कर सके, घुल मिल सके यूनिवर्स के साथ में, और उसको यूनिवर्स को बेटर अंडरस्टैंड कर सके। एंड फील व्हाट आई कैन नेवर एक्सप्रेस येट कैन नॉट ऑल कॉन्सीव। उन्होंने नेचर से मिल करके जो भी फीलिंग्स को, एहसास को चुराया है, वो ना तो उसको पूरी तरीके से बयां कर सकते हैं और ना ही पूरी तरीके से छिपा सकते हैं। 79 रोल ऑन दो डीप and dark blue ocean roll. 10,000 fleets sweep over the in vain. Man marks the earth with ruin his control, stuck with the shore upon the watery plain. The wrecks are all dead, thy deed not doth remain. A shadow of man's ravage save his own. When for a moment, like a drop of rain, he sinks into thy depths with a bubbling groan, without a grave, unknelt, uncoffined, and unknown. Here in this stanza, poet encourage कर रहे हैं समुद्र। Roll on though deep and dark blue ocean roll. 10,000 fleets sweep over the in vain. 10,000 जो जहाज थे वो सारे बर्बाद हो गए, in vain, बेकार। Man marks the earth with ruin his control. मैन ने अपनी लालच, अपनी फायदे के लिए अर्थ को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया अपने कंट्रोल से। स्टॉप विद द शोर अपॉन द वाटरी प्लेन। लेकिन उनकी ये ताकत समुद्र के किनारे, समुद्र के ऊपर बिल्कुल भी नहीं चलती, वाटरी प्लेन के ऊपर। द wrecks are all thy dead not doth remain. सब कुछ डूब गया, कुछ भी नहीं बचा। A shadow of man's ravage save his own. ये मनुष्य की बर्बादी का परछाई की तरह थी।
when for a moment like a drop of rain. एक ही झटके में इंसान he sinks into thy depths in with bubbling groan. समुद्र की गहराई में जाकर के डूब गया with bubbling groan. चीखते चिल्लाते समुद्र की गहराई में जाके डूब गया. Without a grave, unnailed, uncoffined and unknown. जहाँ पर उसकी कोई कब्र नहीं है, कोई फ्यूनरल सेरेमनी नहीं हुई, अनकॉफिन्ड है, बिना किसी ताबूत के है, अननोन, बिना किसी पहचान के. सारी चीज़ें इस स्टेंजा में ह्यूमन के डिजास्टर के बारे पोइट कहना चाह रहे हैं कि अगर सी पे कंट्रोल करना चाहेंगे तो उनके साथ ऐसे ही होगा, एक झटके में एक परछाई की तरह सब कुछ खत्म हो जाए. ये सिर्फ उनके नंबर 180. Here in this stanza the poet wants to say that his steps are not upon thy paths, thy fields are not a spoil for him. जो मनुष्य है वो अपने पाँव वाटरी प्लेन पे नहीं जमा सकता. ये ऐसी जगह नहीं है, ये ऐसी जगह नहीं है जिसे वो स्पॉइल कर सके. Thou dost arise and shake him from thee. अगर तुमने ऐसा करना चाहा तो समुद्र की लहरें पूरे जोश के साथ उठेंगी और तुम्हें हिला के रख देंगी. Shake him from thee. The wheel strength he wields for destruction, for earth's destruction, thou dost all despise. जो व्हील मीन्स होता है अनप्लीजेंट. जो अनप्लीजेंट स्ट्रेंथ को जो तुमने यूज किया है अर्थ को बर्बाद करने के लिए, जो पावर तुमने इस्तेमाल किया है, अगर तुम ऐसा समुद्र के साथ करना चाहोगे, स्पर्निंग हिम फ्रॉम दाई बॉसम टू द स्काई, अगर ऐसा तुम समुद्र के साथ करना चाहोगे तो वो तुम्हें लहरों की मदद से आसमान की ऊंचाई तक पहुंचा देगा. एंड सेंड हिम शिवरिंग इन दाई प्लेफुल स्प्रे, और एक फुहारे की तरह समुद्र से बाहर निकाल देगा. एंड हॉलिंग टू हिज गॉड्स वेयर हैप्पी लाइज, और तुम चीखोगे, फरियाद करोगे अपने गॉड से, शायद गॉड वहाँ हो, शायद वहाँ गॉड हो. हिज प्रिटी होप इन सम नियर पोर्ट और बे, उसकी तुम्हारी बस छोटी सी उम्मीद होगी, ह्यूमन की बस यही छोटी सी उम्मीद होगी, वो किसी पोर्ट और बे के किनारे जाके गिरे. एंड डैश्ड हिम अगेन टू अर्थ देयर लेट हिम ले, और समुद्र उसे वहीं वापस भेज देगा जहाँ से वो आया है. Last 3 stanzas in the next video. I hope you like the video. If you like the video, like, subscribe and share. Thank you.